हेलो दोस्तों, आज मैं आपको आयुर्वेदिक का सीक्रेट मैजिक पाउडर बताऊंगी जो आपकी बॉडी को डिटॉक्स करेगा, वेट लॉस में मदद करेगा और इम्यूनिटी बूस्टर का काम करेगा। चलिए इसे बना लेते हैं। मैंने 50 ग्राम धनिया लिया है, 8 से 10 पत्ते तेज पत्ता के लिए हैं, 50 ग्राम ही जीरा, 50 ग्राम मैंने सौंफ ली है और 50 ग्राम ही मैंने दालचीनी ली है, 50 ग्राम मेथी दाना और 50 ग्राम अजवाइन मैंने ले लिया है। इन सभी मसालों से एक ऐसा मैजिक पाउडर बनेगा जो कोरोना से भी बचने में हमारी मदद करेगा। मैंने सारे मसाले इकट्ठे कर एक कढ़ाई में ड्राई रोस्ट करने रख दिया। हम इन्हें हल्का सा भूनेंगे। जब ये भून जाए तो हम इन्हें निकाल लेंगे। भूनने के बाद मेरे मसाले ठंडे हो चुके हैं। अब मैं इन्हें मिक्सी में पीसकर एक पाउडर बना लूँगी। हमारा मैजिक पाउडर तैयार है। आप चाहें तो इसे उबाल कर भी पी सकते हैं। मैंने एक गिलास में गरम उबलता पानी ले लिया है और उसमें अब एक चम्मच में अपना ये पाउडर मिला देंगे और शायद मिलाकर हम इसे सुबह शाम ले सकते हैं। हमें इसे गर्म पीना है और ये हमें प्रोटेक्ट करता है अगेंस्ट इन्फेक्शन और कफ। आप इसे सुबह शाम ले सकते हैं और जिन्हें ये टेस्टलेस लगे आप इसे हनी के साथ भी ले सकते हैं। आपका 1 महीने का आयुर्वेदिक पाउडर तैयार है, तो आप इसे पीजिए और स्वस्थ रहिए। थैंक यू।